हमारा नाम ईंट है भैया, ईंट पत्थर। हम इस नदी में फंस चुके हैं। हमें कोई यहाँ से बाहर निकाल दे और इस नदी से निकाल के उस तरफ ले जाए। मैं हूँ महिंद्रा ट्रैक्टर। मैं आपकी जान बचा दूंगा। नाम तो सुना ही होगा आपने, महिंद्रा ट्रैक्टर। मैं आपको नदी के उस पार ले चलता हूँ। देखो भाई, तुम अच्छे से पकड़ के बैठना, ज्यादा चपर चपर मत करना। मैं तुम्हें नदी के उस पार ले चलूंगा, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। मेरा नाम तो सुना ही है, महिंद्रा ट्रैक्टर। आज मैं इस ईंट को इस नदी से पार करा के रहूंगा। मेरा भी नाम महिंद्रा ट्रैक्टर है। अब तुम मेरे ट्राली में बैठ जाओ, अच्छे से पकड़ के बैठना। मेरा नाम भी महिंद्रा ट्रैक्टर है। अब मैं तुम्हें इस नदी से पार करा दूंगा। तुम्हें चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फिर आगे से तुम ई रिक्शा पकड़ के अपने घर चले जाना। और फिर मेरा नाम भी है महिंद्रा ट्रैक्टर। पानी हो या दलदल, कहीं भी हो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा इंजन इतना पावरफुल है कि मैं सभी जगहों से आपको निकाल दूंगा। तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम अपने घर वाले को फ़ोन लगा के बोल दो कि मैं महिंद्रा ट्रैक्टर में बैठा हूँ, मुझे किसी चीज़ की कोई चिंता नहीं है। ये तो छोटी मोटी नदी है, ऐसी नदी से हम रोज़ पार करते हैं। खतरों के खिलाड़ी हैं हम। नाम तो सुना ही होगा, महिंद्रा ट्रैक्टर। अब तुम बस देखते जाओ, देखते ही देखते तुम अपने घर पहुंच जाओगे और इस नदी से पार हो जाओगे, क्योंकि तुमने भी छोटी मोटी ट्रैक्टर में नहीं बैठी है। नाम है महिंद्रा ट्रैक्टर, बाहुबली महिंद्रा ट्रैक्टर लोग कहते हैं हमें। अब तुम देखो, ये देखो, मेरा चक्का पूरी तरीके से पानी और रेत में फंस चुका है। उसके बावजूद भी मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल दिया, क्योंकि नाम तो तुमने सुना ही होगा, महिंद्रा ट्रैक्टर। अब तुम देखते जाओ, एक और नदी बची है, मैं उसे भी यूं चुटकियों में पार कर दूंगा, क्योंकि नाम तो तुमने सुना ही होगा, महिंद्रा ट्रैक्टर। अभी तुम देखते जाओ, ये देखो, वापस हम इतने पानी में घुस गए हैं। मेरे चारों चक्के डूब चुके हैं और उसके बावजूद मेरा इंजन चालू है, क्योंकि नाम तो तुमने सुना ही होगा, महिंद्रा ट्रैक्टर। अब देखो मैं तुम्हें कैसे चुटकियों में पार करता हूँ। बस तुम अच्छे से बैठे रहना। ये नदी पार करना हमारे लिए चुटकियों का खेल है। ऐसी ऐसी नदी तो हम रोज़ पार करते हैं। अच्छे से बस पकड़े रहना, नहीं तो अगर तुम पानी में डूब गए तो मेरा नाम बदनाम हो जाएगा, महिंद्रा ट्रैक्टर का। तुम बस पकड़ के बैठे रहो। ये देखो, मेरा बॉडी ये पलट गया, महिंद्रा ट्रैक्टर यहीं डूब गया। बस तुम बैठे रहो अच्छे से, मैं तुम्हें बचा लूँगा। बस थोड़े ही देर में मैं बचा लूँगा। पहले मैं खुद बच जाता हूँ, उसके बाद मैं तुम्हें बचाने फिर से आऊँगा। तुम तैरना जानती हो ना, जब तक तुम तैरते रहो। ये देखो, मैं सीधा हो गया। अब मैं तुम्हें बचा लूँगा, वापस आ रहा हूँ मैं तुम्हें बचाने। हम भी कोई छोटी मोटी ट्रैक्टर नहीं है, महिंद्रा ट्रैक्टर नाम है, महिंद्रा ट्रैक्टर। वापस आ रहा हूँ, मैं तुम्हें बचा लूँगा, महिंद्रा ट्रैक्टर।